जय श्री राधे कृष्णा। आज मैं आप लोगों को श्री रुद्राष्टकम का पाठ अर्थ सहित बताऊंगी और आपको ये भी जानना चाहिए कि श्री रुद्राष्टकम को किसने लिखा। श्री रुद्राष्टकम को गोस्वामी तुलसीदास जी ने अपने रामचरितमानस में श्री राम जी के लिए लिखा है, जब वह रामेश्वरम में शिवलिंग की स्थापना करते हैं और उनके द्वारा जो स्थापित शिवलिंग है वह रामेश्वरम शिवलिंग के नाम से संसार में जाना जाता है और उनकी स्तुति करते हुए गोस्वामी तुलसीदास जी ने श्री रामचंद्र जी के लिखा है। तो इसका सबसे पहले शिव जी का जो रंग है वो कर्पूर गौरम है, कर्पूर के समान वह उज्ज्वल हैं, धवल हैं और सफ़ेद हैं। तो शिव जी बहुत ही सुंदर हैं और उनकी शोभा का वर्णन किसी की भी स्तुति में, किसी भी देवी देवता की स्तुति में उनका जो रूप है, उनका जो रंग है, उनका जो गुण है, वस्तुतः स्तुति में गुण रूप और उनके जो भी बाहर के भीतर के छिपे हुए जो भी उनके गुण होते हैं उनका ही वर्णन होता है और स्तुति के द्वारा प्रसन्न करने का एक विधान है। और स्तुति सबको प्रिय होता है, चाहे वो देवता हो चाहे मनुष्य। तो लीजिए सुनिए श्री रुद्राष्टकम। नमामि शिमीशान निर्वाण रूपम विभुं व्यापकं ब्रह्म वेद स्वरूपम निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेहम्। अर्थात हे ईशान, हे शिव, मैं मुक्त स्वरूप, समर्थ, सर्वव्यापक, ब्रह्मा, वेद स्वरूप, निज स्वरूप में स्थित, निर्गुण, निर्विकल्प, निरीह, अनंत, ज्ञानमय और आकाश के समान सर्वत्र व्याप्त प्रभु को प्रणाम करता हूँ। निराकार मोंकार मूलं तुरीयं गिरा ज्ञान गोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकाल कालं कृपालं गुणागार संसार पारम नतोहम। अर्थात जो निराकार हैं, ओंकार आदि कारण हैं, तुरीय हैं, वाणी, बुद्धि और इंद्रियों के पथ से जो पड़े हैं, कैलाशनाथ हैं, विकराल हैं, महाकाल के भी काल हैं और कृपालु हैं, गुणों के आगार हैं और संसार को तारने वाले हैं, उन भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ। तुषारात्रिसंकाश गौरम गंभीरम मनोभूत कोटि प्रभाश्री शरीरम स्फुन्मौलिकल्लोलिनी चारु गंगा लसद्भाल बालेन्दुकंठे भुजंगा। अर्थात जो हिमालय के समान श्वेत वर्ण, गंभीर और करोड़ों कामदेव के समान कांतिमान शरीर वाले हैं, जिनके मस्तक पर मनोहर गंगा जी लहरा रही हैं और भाल देश में बाल चंद्रमा सुशोभित होते हैं और गले में सर्पों की माला शोभा देती है। चलत कुंडलं भ्रू सुनेत्रं विशालं प्रसन्नाननं नीलकंठं दयालम् मृगाधीश चर्मांबरं मुंडमालं प्रियं शंकरं सर्वनाथं भजामि। अर्थात जिनके कानों में कुंडल हिल रहे हैं, जिनके नेत्र एवं भ्रिकुटी सुंदर और विशाल हैं, जिनका मुख प्रसन्न और कंठ नील वर्ण है, जो बड़े ही दयालु हैं, जो बाघ की खाल का वस्त्र और मुंडों की माला पहनते हैं, उन सर्वाधीश्वर प्रियतम शिव का मैं भजन करता हूँ। प्रचंडं प्रकृष्टं प्रगल्भं परेशं अखंडं अजं भानुकोटि प्रकाशं त्रयशूलनिर्मूलं शूलपाणिं भजेयं भवानीपतिं भावगम्यं। जो प्रचंड, सर्वश्रेष्ठ, प्रगल्भ, परमेश्वर, पूर्ण, अजन्मा, कोटि सूर्य के समान, प्रकाशमान और त्रिभुवन के शूलनाशक और हाथ में त्रिशूल धारण करने वाले उन भगवान
भावगम्य भगवान भवानीपति का मैं भजन करता हूँ। कलातीत कल्याण कल्पांतकारी सदा सज्जनानंद दाता पुरारी चिदानंद संदोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी। हे प्रभु, आप काल रहित कल्याणकारी कल्प का अंत करने वाले हैं। आप सर्वदा सत्पुरुषों को आनंद देते हैं और आपने त्रिपुरासुर का नाश किया था। आप मोहनाशक और ज्ञानानंद घन परमेश्वर हैं और कामदेव आपके शत्रु हैं। आप मुझ पर प्रसन्न हो। न यावद् उमानाथ पादारविन्दं भजन्ति हि लोके परे वा नराणं न तावत् सुखं शान्ति संतापनाशं प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासम्। अर्थात मनुष्य जब तक उमाकांत महादेव जी के चरणार बिंदों का भजन नहीं करते, उन्हें इहलोक या परलोक में भी कभी सुख और शांति की प्राप्ति नहीं होती और न उनका संताप ही दूर होता है। हे समस्त भूतों के निवास स्थान भगवान शिव, आप मुझ पर प्रसन्न हो। न जानामि जोगं जपं नैव पूजां नतोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं जरा जन्म दुःखोगतातप्यमानं प्रभो पाहि यापन्नमामीश शंभो। अर्थात हे प्रभो, हे शंभो, हे ईश, मैं योग जप और पूजा कुछ भी नहीं जानता। हे शंभो, मैं सदा सर्वदा आपको नमस्कार करता हूँ। जरा जन्म और दुख समूह से संतप्त होते हुए मुझ दुखी की आप रक्षा कीजिए। और अंत में रुद्राष्टमिदं प्रोक्तं विप्रेण हरतोषिये ये पठन्त नरा भक्त्या तेषां शंभु प्रसीदति। जो मनुष्य भगवान शंकर की तुष्टि के लिए तुलसीदास कृत इस पाठ को या इस रुद्राष्टकम पाठ का जो भक्तिपूर्वक जो पाठ करता है, और निश्चय ही शिव जी उसे वह सब अभिष्ट फल, मनवांछित फल की प्राप्त प्रदान करते हैं जिसकी वह इच्छा रखता है। और निश्चित रूप से शिव जी उसके ऊपर अपनी अनुकंपा करते हैं और प्रसन्न होते हैं। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। हर हर महादेव। शिव शिव।